दे दो ताकि मैं अपने अंडों को उसमें रख सकूं और मेरे अंडे सुरक्षित बने रहें। हाँ हाँ रानू, मेरे पास एक घोंसला है, तुम इसे ले जाओ और अपने अंडों को बचाओ, उन्हें सुरक्षित रखो। लाडो बहन, तुम्हारा बहुत बहुत धन्यवाद मेरी इतनी मदद करने के लिए। जैसे ही बारिश रुक जाएगी मैं आपको इससे भी बड़ा घोंसला बनाकर दे जाऊंगी। रानू चिड़िया तो खुश हो जाती है और खुशी खुशी घोंसला लेकर अपने घर की तरफ आती है। तब वो उड़ते हुए कहती है, मेरे बच्चे तो अब इस घोंसले में सुरक्षित रहेंगे, उन्हें कोई हानि नहीं होगी। रानू चिड़िया ऐसे उड़ते हुए बात करते हुए अपने अंडे वाले पेड़ पर आ जाती है, लेकिन जब वो वहाँ आती है तो देखती है कि उस पेड़ पर तो अंडे नहीं थे और अंडे वाले पत्ते जमीन पर पड़े हुए थे। वो इधर उधर देखती है लेकिन उसे कहीं नहीं दिखते। मेरे अंडे कहाँ चले गए? इतनी जल्दी कौन जालिम आ गया? कौन ले गया मेरे अंडे को? मैं जरा अपने अंडों को अच्छे से देखती हूँ। रानू चिड़िया ऐसा कह रही थी कि तभी वहाँ आकाश चिड़ा आ जाता है और वो रानू से कहता है, अरे चिड़िया क्या हुआ, तुम रो क्यों रही हो? भैया, आकाश भैया, मैंने यहाँ पर अपने अंडे छिपाए थे, क्या आपने किसी को यहाँ से अंडे लेकर जाते हुए देखा? नहीं नहीं चिड़िया, मैंने किसी को नहीं देखा क्योंकि मैं तो घर से ही नहीं निकला, बस अभी अभी निकला हूँ, वो भी तुम्हारी आवाज सुन के। हे भगवान, अब मैं क्या करूँ? मैं अब अपने अंडों को कहाँ ढूंढूं मैं उन्हें? चिड़िया, अब रोने से कुछ नहीं होगा क्योंकि अब तुम्हारे अंडे नहीं बचे होंगे, वो जालिम अब तो खा गया होगा तुम्हारे अंडों को। वो आकाश तो ऐसे चिड़िया को समझाकर वहाँ से चला जाता है, लेकिन चिड़िया तो उसकी बात नहीं सुनती, वो तो रोते हुए अपने अंडों को ढूंढती है। दूसरी तरफ गोरी कालू से कहती है, चलो कालू जल्दी करो, तवा अच्छे से गर्म हो गया है, अब जल्दी से आमलेट बनाओ, मुझसे जरा भी सब्र नहीं हो रहा है। हाँ हाँ गोरी, रुको बना रहा हूँ मैं। ये कहकर कालू कौवा अंडे में चोंच मारने वाला था कि तभी उनके दरवाजे पर कोई दस्तक देता है। लगता है कालू जी दरवाजे पर कोई आया है, जल्दी से इन अंडों को छिपा दो, मैं जाकर दरवाजा खोलकर देखती हूँ। वो कौवा तो उन अंडों को घोंसले के नीचे छिपा देता है और ऊपर से खुद बैठ जाता है। दूसरी तरफ दरवाजे पर चिड़िया आई थी, वो गोरी से कहती है, गोरी बहन, मैंने वहाँ सामने अपने 2 अंडे रख दिए थे और मैं लाडो बहन के घर चली गई थी, लेकिन अब मैं वापस आई हूँ तो वहाँ अंडे नहीं है। क्या आपने किसी को ले जाते हुए देखे या फिर किसी पक्षी को वहाँ से गुजरते हुए देखा? वो क्या है ना, आपका घर पास में है तो मैंने सोचा शायद आपने देखा होगा। नहीं चिड़िया, हमने नहीं देखा तुम्हारे अंडे को किसी को ले जाते हुए। वो क्या है ना, हम तो अभी सोकर उठे हैं। वैसे चिड़िया, बहुत दुख हुआ तुम्हारे अंडों के बारे में सुनकर। मरेगा वो जालिम, मरेगा, बुरी मौत मरेगा जो तुम्हारे अंडों को ले गया होगा। गोरी की ये बात सुनकर चिड़िया वहाँ से चली जाती है। गोरी जल्दी से अंदर आकर दरवाजे की कुंडी लगा लेती है। तब कालू से पूछता है, गोरी क्या हुआ, कहीं उस चिड़िया को शक तो नहीं हुआ? नहीं कालू, चिड़िया को शक नहीं हुआ है। तुम चलो अब जल्दी से आमलेट बनाओ और उन्हें खाते हैं, कहीं कोई और ना आ जाए। गोरी की ये बात सुनकर कालू कौवा अंडे बाहर निकालता है, तभी उनका दरवाजा फिर से बजता है। जल्दी करो कालू, छिपाओ जल्दी से अंडों को, पता नहीं अब कौन आ गया, मैं जाकर देखती हूँ। गोरी कौवी तो इस बार भी जल्दी से दरवाजा खोलकर बाहर आती है, लेकिन इस बार तो दरवाजे के बाहर आकाश था। हाँ आकाश, तो अब तुम बताओ क्यों आए हो? गोरी, वो क्या है ना, अब बारिश रुक गई है तो पक्के पक्के मीठे मीठे फल गिर गए होंगे पेड़ों से, चलो हम जाकर खा आते हैं और घर के लिए ले आते हैं। देखो आकाश, अगर तुम्हें खाने हैं तो तुम जाओ, लेकिन मुझे नहीं खाने तो मैं नहीं जा रही हूँ। लेकिन गोरी, अगर तुम्हें नहीं खाने हैं तो कोई बात नहीं, तुम मेरे साथ कालू को भेज दो, उसे तो मीठे फल बहुत पसंद हैं, खास करके आम उसे बहुत पसंद है। तुम्हें एक बार में समझ नहीं आता, कहा ना कि हम नहीं जा रहे, और वैसे भी अभी मेरे पति जी सो रहे हैं तो तुम जाओ, अगर उन्हें खाने होंगे तो वो खुद चले जाएंगे। हाँ गोरी, कोई बात नहीं, जब कालू उठ जाए तब तुम मुझे बता देना, मैं भी नहीं जाऊंगा, मैं उसी के साथ जाऊंगा। मैं घर पर उसका इंतजार करता हूँ, जब वो उठ जाए तब तुम उसे मेरे
घर भेज देना। ये कहकर गौरी कौवी दरवाजा बंद करके घर के अंदर आती है तो वो देखती है कि चिड़िया के अंडों से तो बच्चे बाहर आ चुके थे। ये देखकर वो कहती है, ये क्या कालू जी, अंडे में से तो बच्चे भी बाहर आ गए, लेकिन हमने तो अंडे की आमलेट भी नहीं खा पाई। अब हम क्या करेंगे? अब हम इन मासूम बच्चों को तो नहीं खा सकते हैं। गौरी, अब हम क्या कर सकते हैं? अब तो हमें इन बच्चों को उस चिड़िया को देकर आना होगा, क्योंकि ये बच्चे तो हमारे किसी काम के नहीं हैं और हम इन छोटे से बच्चों को खा भी नहीं सकते हैं। वो चिड़िया बहुत अच्छी है, वो हमें माफ कर देगी, हम उससे माफी मांग लेंगे। गौरी कौवी अपनी पति की ये बात सुनकर मान जाती है और फिर चिड़िया के बच्चों को लेकर चिड़िया के पास जाती है। वो दोनों पति पत्नी वहां जाकर चिड़िया से माफी मांगती हैं। चिड़िया उन दोनों को माफ कर देती है और फिर वो अपने बच्चों के साथ खुशी खुशी रहती है और अपनी जिंदगी बिताती है।